cannot save me, 'cause I don't need saving. तो ये है सुपर कार, दिखाओ कौन सी है। ओ भाई साहब, ये तो मस्त स्पोर्ट्स कार है। और इसकी स्पेशल चीज़ क्या है वो यानू बताएगा। Need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. तो गाइस देखो, आगे की भी लाइट जलती है, बैक कर, और बैक करने पे पीछे की जलती है। खोल, ये मस्त लगता है, एक नंबर का। तो गाइस देखो, ये मैं इसकी बात कर रहा था, ये तो गाइस नेक्स्ट लेवल की है। इसकी फिनिशिंग देखो, इस छुटकू देखो गाइस, इसके आगे देखो, इसकी रेस होने वाली है इस येलो गाड़ी से, ठीक है।